सुबह का टाइम है, एक नई हसल की शुरुआत। आज फिर निकल रहा हूं अपने सपनों के पीछे। घर से सीधा शॉप तक मेरी डेली जर्नी। ये है मेरी राइड बर्गमैन। सिर्फ एक स्कूटर नहीं, मेरी रोज की कहानी का हिस्सा है। रोड पे निकलते ही एक अलग ही फील आती है। शहर धीरे धीरे जग रहा है और मैं ऑलरेडी अपने गोल्स के पीछे भाग रहा हूं। हर दिन सेम रूट होता है, पर हर दिन एक नया चांस होता है कुछ बेटर करने का। कभी ट्रैफिक, कभी रश, पर रुकना अलाउड नहीं है, क्योंकि डेस्टिनेशन सिर्फ शॉप नहीं है। डेस्टिनेशन है ग्रोथ, सक्सेस। और फाइनली पहुंच गए अपनी जगह, आरएस टेक जोन। यहीं से शुरू होती है असली गेम, कस्टमर्स, डील्स और सपने रियलिटी बनाने का प्रोसेस। अगर तुम भी कुछ बड़ा करना चाहते हो तो याद रखना, हर बड़ा काम एक छोटी शुरुआत से ही होता है।